अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज आपको दिखाएंगे वाइट जावा की कॉलोनी की प्रोग्रेस। तो माशाल्लाह से 3 एग्स आ गए हैं फर्स्ट बॉक्स में और सेकंड बॉक्स में माशाल्लाह से चिक्स भी आ चुके हैं। 2 चिक्स हैं और 1 एग्स है और आगे यहाँ पे कोई नहीं है और यहाँ पर भी कोई नहीं है और माशाल्लाह यहाँ पर 3 चिक्स हैं और 3 एग्स हैं। और नीचे आ जाएं तो माशाल्लाह यहाँ पर 4 चिक्स हैं और 1 एग्स है। 4 चिक्स निकल आए हैं और 1 एग्स भी है। और आगे माशाल्लाह से यहाँ पर 2 एग्स हैं और आगे आ जाएं माशाल्लाह यहाँ पर 3 एग्स हैं और आगे आ जाएं तो माशाल्लाह यहाँ पर 2 एग्स हैं और इधर आ जाएं तो माशाल्लाह से 3 चिक्स जो हैं आ चुके हैं। 3 चिक्स आ चुके हैं माशाल्लाह से।